हेलो गाइस, वेलकम टू रूमन बेकर्स वेयर एवरी सेलिब्रेशन बिकम्स अनफॉरगेटेबल। ये हमारा सेकंड केक का ऑर्डर जो कि है 2 ईयर बर्थडे केक मिक्सड फ्लेवर का 4 पाउंड्स का। हमने इस केक को बोल्ड रेड रोजेस, गोल्डन फ्लेक्स एंड मैकरून्स के साथ डेकोरेट किया। हमने कुछ फॉन्डेंट की बटरफ्लाइज भी ऐड की, गोल्डन फ्लेक्स एंड पर्ल्स ऐड करके हमने बर्थडे का टैग फ्रंट में लगाया। Subscribe for more such videos and make every moment special with Ruman Bakers.